हेलो गाइस, तो आज हम पूरे दिन सिर्फ सर्कल शेप का खाना खाएंगे। तो दिन की शुरुआत करी हमने गोल गोल कचौड़ियों के साथ। कचौड़ी खाने का मुहूर्त तो काफी टाइम बाद निकला है। इसके बाद मैंने खाई गोल गोल खस्ता नान खटाई। इसके बाद हम निकले लंच के लिए, और लंच के लिए मुझे दिखाई गोल गोल लिट्टी चोखा। क्या आप लोगों को भी लिट्टी चोखा पसंद है? कमेंट्स में बताओ। बाकी मुझे तो ये बहुत टेस्टी लगे। और सर्कल फूड चैलेंज और गोलगप्पे ना खाएं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो इसके बाद हमने खाए गोलगप्पे, और इसी के साथ शाम को हमने खाए गोल गोल टेस्टी से मोमोज। फिर रात को हम पहुंचे अपने डिनर करने के लिए पिज्जा कार्ट पे, जहाँ से हमने लिया इनका पनीर टिक्का पिज्जा। और आज के पूरे सर्कल फूड चैलेंज का ही सबसे बेकार फूड आइटम था। कोई टेस्ट ही नहीं था इस पिज्जा में। पिज्जा वाले भैया ने डिसअपॉइंट ही कर दिया हमें। और चैलेंज का एंड हमने किया गोल गोल टेस्टी टेस्टी गुलाब जामुन के साथ। बाकी आप कमेंट्स में बताओ अगला चैलेंज हम किस शेप का करें। बाय बाय।